हेलो हाय वेलकम टू असिस्टिव टेक मास्टर। आई एम उमर सदीक। तो आज काफ़ी दिनों बाद मौका मिला है थोड़ा वीडियो बनाने का। तो आज लेके आ गया हूँ आपके लिए बहुत ही स्पेशल वीडियो। ये होने वाला है टेक्स्ट टू स्पीच इंजन के ऊपर, जिसका नाम चलो अभी नहीं बताता हूँ, मैं उसका काम ही बता देता हूँ। आपने नेचुरल वॉइसेस के बारे में सुना होगा, नरेटर जब आप यूज़ करते हैं। तो चलिए देखते हैं। नरेटर को मैं ऑन करता हूँ। आज बिना किसी फॉर्मेलिटी के वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं। तो जैसे ही कंट्रोल विंडोज़ एंटर से मैं नरेटर ऑन करता हूँ तो कुछ इस प्रकार की नेचुरल वॉइसेस हमें सुनाई देती है। और Gemini 15 of 23 तो selected. ये आप सुन सकते हैं, ये नेचुरल DHS वॉइस है। OAST training resources 14 of 23 ठीक select. है, इसमें और भी हमारे पास है। Aria, ठीक है, ये है, Jenny. देखिए ये है, Zira Desktop, ये Jenny, Aria, Guy. Niza, है, ये है, Prabhat. ये है, David. Aria, टाइप की वॉइसेस हैं। नरेटर यूज़ कर रहे हैं तो ये वॉइसेस आपको इजीली मिल जाएगी। ये वॉइसेस ऐड कर सकते हैं क्योंकि ये वॉइस इतनी क्लियर और इतनी नेचुरल है जो कि आपको नरेटर के साथ मिलती है। तो इनको ऐड करने के लिए मैं आपको बता देता हूँ। आपको नरेटर की सेटिंग्स में जाना है, आपको प्रेस करना है कंट्रोल विंडोज़ प्लस एन, या आप नरेटर की सेटिंग्स में चले जाएंगे। Taskbar pane. यहाँ पे आपको पहुँच जाना है ऐड नेचुरल Add button, Add Natural Voices Group. ऐड नेचुरल वॉइस पे आप क्लिक करेंगे। Choose a different language, choose a voice window, English. Select natural voice to preview, internet connection required. ठीक है, तो इंटरनेट कनेक्शन आपको ज़रूरी है, होना Microsoft चाहिए। Ryan, natural, male, English. Choose a different language. Cancel but download and install. Microsoft Ryan, natural. Microsoft Sonia, natural, female, English, United Kingdom. ठीक है, तो आपको पहले लैंग्वेज चूज़ करनी पड़ेगी। जो लैंग्वेज आप चूज़ करेंगे उसी की। Hello, my name is Sonia. I am a high quality speech voice that you can use for your screen reading needs with your narrator, which is a screen reader app built into Windows. You can use my voice while interacting and reading text with narrator, and I hope you give me a try. Microsoft Ryan. ठीक है, Download, ये cancel but choose a यहाँ पे different language. डाउनलोड, यहाँ पे चूज़ अ डिफरेंट लैंग्वेज, चूज़ डिफरेंट लैंग्वेज करेंगे तो आपको Search, edit, यहाँ से Chinese 1 of 8. यहाँ से आपको लैंग्वेज चूज़ करनी पड़ेगी। मैंने English, Portuguese, ये कुछ लैंग्वेज है, यहाँ से आपको Japanese, इंग्लिश चूज़ German, करनी है। French, English. English, Next button. नेक्स्ट करना Choose a है। different language. Choose a voice. अब Microsoft यहाँ Ryan. पे इंग्लिश की जितनी भी वॉइसेस है वो दिखाएंगी, जो मैंने डाउनलोड नहीं की। जो मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखी है वो वॉइसेस आपको नहीं दिखाई जाएंगी। Hello, तो my name is Ryan. I am a high quality speech voice that you can use for your screen reading needs with your narrator. ओके रायन, थैंक यू। डी- तो अब अगर मैं बोलूं कि ये सारी वॉइसेस आप NVDA के साथ भी यूज़ कर सकते हैं तो कैसा हो। तो चलिए नरेटर को करते हैं बाय बाय Exiting narrator. और करते हैं स्टार्ट अपना NVDA। अच्छा, NVDA को स्टार्ट कर दिया जा रहा है। Taskbar. तो Settings. अभी हमारे एलोक्वेंस अंकल ही बोले हैं फिलहाल। तो इसके लिए आपको NVDA में ये सारी वॉइसेस लाने के लिए आपको एक एड ऑन डाउनलोड करना पड़ेगा जिसका नाम है न्यूरल एड ऑन, न्यूरल वॉइसेस, NEURL, न्यूरल वॉइसेस। सो मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है। आप लोग को मैं डाउनलोड का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। कमेंट में, डिस्क्रिप्शन में आपको डाउनलोड का लिंक जाएगा, डायरेक्ट वहाँ से आपको डाउनलोड हो जाएगा। एड ऑन काफ़ी ज़्यादा MB का है, तो कम से कम 500 MB का है। तो आप वाईफाई से ही डाउनलोड करना, थोड़ा हैवी वॉइसेस है। तो चलिए वॉइसेस चेंज करता हूँ। इंसर्ट कंट्रोल S, Select synthesize Microsoft Speech Aid Neural Voices. न्यूरल वॉइसेस पे एंटर करूँगा तो ये देखिए, Settings. Settings window. तो ये देखिए, अब ये देखिए हमारे पास ये वॉइस आज Star screen magnifier. Ramps and gadgets, a helping hand. Exploring the world, grains of sand. ठीक है। आप देखो इसके अंदर और वॉइसेस भी हैं। आप Pitch 25. कंट्रोल शिफ्ट इंसर्ट राइटर Voice Microsoft Jenny, natural Voices पे English, जाएंगे। United States. ठीक है, एक ये है इसमें। Voice Microsoft Guy, Natural English, United States. ये देखिए, Not a weakness, but a techie quest. Living life's adventures, putting them to the test.
या NVIDIA के साथ पढ़ रहे हैं आप। Voice Microsoft Aria. With a little boost, we're all in the game. Same world, same fun, ain't it all the same? देखिए कितनी नेचुरल Voice Microsoft Prabhat Natural English India. इंग्लिश इंडिया की वॉइस। Same world, same fun, ain't it all the same? Same world, same fun, ain't it all the same? Screen match. अगली Was Microsoft Nizza Natural English India. निज़ा। Tiny text, no more feeling doom. Speech to text, say what you gotta say. ठीक है। Voice Next Microsoft voice. Sonia, Natural Sonia. English, United Kingdom. Forget the keyboard, just chill all day. Headphones blaring, music loud and clear. Hearing aid magic, banishes all fear. Voice Microsoft Ryan, Natural English. Voice Assistant, a helpful bud. Hey Google, play some funky stuff. ठीक है, ये वॉइस Voice Microsoft Katja, Natural, बस German. यही थी इंग्लिश की 6 वॉइसेस। इंग्लिश इंडिया की 2 वॉइस, इंग्लिश US की 2 वॉइस, इंग्लिश UK की 2 वॉइस। तो ये 6 वॉइसेस काफ़ी नेचुरल साउंड करती है। आप इसको अपने NVDA में इंस्टॉल कर सकते हैं। तो ये एड ऑन का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। आई होप ये वॉइसेस आपकी रीडिंग एक्सपीरियंस को काफ़ी इन्हांस करेगी और आपको काफ़ी मज़ा आएगा रीडिंग करने में इन वॉइसेस के साथ, क्योंकि नेचुरलिटी एक बहुत ही ज़रूरी चीज़ टेक्स्ट टू स्पीच में अभी तक नहीं थी, अब धीरे धीरे आ रही है। माइक्रोसॉफ्ट बहुत अच्छा काम कर रहा है, साथ ही NVDA का एक एड ऑन भी हमारे पास आ ही गया है। तो NVDA के साथ भी आप इन वॉइसेस का मज़ा ले सकते हैं। इसी तरीके की टेक्निकल वीडियोस और स्क्रीन रीडिंग सॉफ्टवेयर और बाकी सारी असिस्टिव टेक्नोलॉजी की अपडेट्स पाने के लिए असिस्टिव टेक मास्टर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। आपके सजेशंस बहुत ज़रूरी हैं, उसी हिसाब से मैं अपने वीडियोस में चेंजेस लाता रहूँगा। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं किसी अगली वीडियो में। थैंक यू।